दोस्तों देखते हैं लड़की इस बर्फ़ में क्या कर रही है। इसने पहले कुछ आकार बनाए और फिर बर्फ़ को निकालने लगी। अब बर्फ़ को निकालने के बाद ये इस तरीके से बर्फ़ को काट के कुछ सिल्लियाँ बना लेती है और एक जगह पे रस्सी बांध कर उनको इस पे लगा देती है। उसके बाद ये जाती है और वहाँ से कुछ और बर्फ़ को काट के लेके आती है। लेकिन ऐसा क्यों, ये क्यों इस बर्फ़ को काट रही है? तो धीरे से ये इस बर्फ़ के टुकड़े को लेके जाती है और फिर इसे पूरी तरीके से शेप देके ऊपर लगा देती है। तो दोस्तों देखो इसने कैसे इस तरीके को लगा दिया और इसने